अगर आप घर में खिड़की दरवाज़ा लगाना चाहते हैं या नया घर बनाए हैं और लगाना भूल गए हैं तो ये मशीन आपके बहुत काम आ जाएगी। ये मशीन इतनी मज़बूत होती है कि बड़े से बड़े पत्थर को, बड़े से मोटी दीवार को मक्खन की तरह काट के अलग कर देगी। देखिए कितना बेहतरीन मशीन है।